आज हमने पढ़ना है कार्डियक साइकिल। क्या होती है कार्डियक साइकिल? कार्डियक मींस हार्ट। साइकिल क्या है? हार्ट की साइकिल एक कंप्लीट हार्ट बीट जो है, जिसमें एक बीट के स्टार्ट से लेकर अगली बीट के स्टार्ट के दरमियान में जो तमाम जो है स्टेजेस होती हैं, दैट इज कार्डियक साइकिल। एक कंप्लीट हार्ट बीट, दैट इज कार्डियक साइकिल। कि आपका दिल एक दफा जो है जो धड़कता है, जो एक बीट करता है, उस बीटिंग के अंदर जिसमें वो ब्लड पंप कर रहा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड की भी सर्कुलेशन हो रही है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी ऑक्सीजनेशन के लिए जा रहा है। इस तमाम प्रोसीजर के अंदर, इस तमाम काम के अंदर कौन कौन सी स्टेजेस हैं, क्या क्या चीज़ हो रही है, हार्ट के अंदर कौन सी चेंजेस आ रही हैं, कहाँ पे कंट्रैक्शन हो रही है, कहाँ पे रिलैक्सेशन हो रही है, कहाँ पे सिस्टोल है, कहाँ पे डायसिस्टोल है, कहाँ पे फिलिंग हो रही है, कहाँ पे इजेक्शन है, सारी चीज़ें जो हैं वो आती हैं आपकी कार्डियक साइकिल के अंदर। कार्डियक साइकिल को अगर इजी जो इजी वर्ड्स में बोला जाए तो कार्डियक साइकिल क्या है? कि इट इज अ टाइम पीरियड फ्रॉम बिगनिंग ऑफ वन हार्ट बीट टू द बिगनिंग ऑफ अनदर हार्ट बीट। तो ये जो एक हार्ट बीट है के स्टार्ट से दूसरी हार्ट बीट के स्टार्ट के दरमियान में जितना भी टाइम पीरियड है, दैट इज योर कार्डियक साइकिल। एक कार्डियक साइकिल जो है उसके अकर होने में, या उसको सिंपल वर्ड्स में कहूँ कि एक कार्डियक साइकिल 8 स्टेप्स पे मुश्तमिल होती है, और 0.8 सेकेंड्स के अंदर जो है ये कार्डियक साइकिल, एक हार्ट बीट कंप्लीट होती है। एक हार्ट बीट 0.8 सेकेंड्स के अंदर हो रही है, और 8 स्टेप्स हो रहे हैं इन 0.8 सेकेंड्स के अंदर। तो एक एक स्टेप जो है कोई 0.03 सेकेंड्स का है, कोई 0.1 सेकेंड का है। तो ये आगे हम डिटेल में देखते हैं। इसके लिए स्टार्ट करने के लिए जो है सबसे पहले थोड़ी सी हम लोग एनाटमी हार्ट की और थोड़ा सा सर्कुलेशन को दोबारा देख लेते हैं। हम लोगों ने हार्ट की थोड़ी सी एनाटमी देखी थी कि आपके हार्ट के जो हैं वो 4 चैम्बर्स हैं, 2 एट्रिया, 2 वेंट्रिकल। एट्रिया, राइट एट्रिया, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रिया, लेफ्ट वेंट्रिकल। राइट एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान में जो वॉल्व है, वॉल्व इज लाइक अ गेट, जो कि कंट्रोल करते हैं दोनों के दरमियान में फ्लो। यूनी डायरेक्शनल होना चाहिए, एक डायरेक्शन ऊपर से नीचे या फिर एक डायरेक्शन में जाए। तो यूनी डायरेक्शनल फ्लो के लिए ये वॉल्व मौजूद होते हैं। ट्राइकस्पिड वॉल्व है राइट एट्रियम में, और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल, इसमें बाइकस्पिड वॉल्व होता है जिसे मिट्रल वॉल्व भी कहते हैं। तो लेफ्ट साइड के ऊपर ऑक्सीजनेटेड ब्लड, मतलब से सिस्टेमिक सर्कुलेशन होती है। राइट साइड के ऊपर पल्मोनरी सर्कुलेशन होती है, यहाँ से ब्लड जाता है आपके टुवर्ड्स लंग्स। पल्मोनरी सर्कुलेशन के लिए वहाँ पे ऑक्सीजनेशन होती है, और वापस हार्ट के राइट साइड के ऊपर ब्लड ऑक्सीजनेशन होके आ जाता है। लेफ्ट साइड के जो है से सारा से जो ब्लड है वो इजेक्ट होके जाता है आपकी कंप्लीट बॉडी में, हर सेल में, हर ऑर्गन में। और वहाँ पे न्यूट्रिएंट्स मिलती हैं, ऑक्सीजन मिलती है आपको। और इसके लिए ये ज़रूरी होता है सिस्टेमिक सर्कुलेशन के लिए। तो लास्ट टाइम भी मैंने आप लोगों को सिस्टेमिक सर्कुलेशन जो थी वो डिटेल में जो है वो एक डायग्राम से कराई थी। अभी वो डायग्राम मुझे मिल नहीं रही, वो आप लास्ट उसके अंदर देखें भी ज़रूर। तो मैंने कोशिश तो की है। खैर, इसके अंदर जो है ये मैंने आप लोगों को इसकी थोड़ी सी जनरल एनाटमी बताई है। अब अगर फंक्शन को देखें तो सबसे पहले ब्लड आएगा एट्रियाज में। एट्रिया एट अ टाइम एज अ सिंक्टियम एज वन कंट्रैक्ट करेंगे। ब्लड आ जाएगा आपके वेंट्रिकल में, फिर वेंट्रिकल्स जो हैं वो कंट्रैक्ट करेंगे, और ब्लड जो है लेफ्ट साइड से चला जाएगा सिस्टेमिक सर्कुलेशन में, राइट साइड से चला जाएगा पल्मोनरी सर्कुलेशन में। बज़ाहिर तो ये चीज़ है, बज़ाहिर तो ये फंक्शन है। अब एट्रिया में आ रहा है, एट्रिया से वेंट्रिकल में जा रहा है, वेंट्रिकल से बाहर निकल रहा है, उसके बाद वेंट्रिकल से दोबारा वेंट्रिकल में आ रहा है, एट्रिया से वेंट्रिकल में। तो ये जो कंप्लीट प्रोसेस है कंट्रैक्शन, रिलैक्सेशन, इजेक्शन और फिलिंग का, ये जो स्टेप्स हैं ये टोटल 8 स्टेप्स हैं। इनको हम अब डिटेल में देखते हैं। तो हम लोगों ने इसमें ये इन्होंने बताया हुआ है कि जो कंप्लीट हार्ट बीट है वो एक्चुअली में आपकी जो एक्शन पोटेंशियल है कहाँ से बन रही थी? आपके एसए नोड से। यहाँ पे एसए नोड था, उससे फिर वो एवी नोड में जाती थी, वहां से ब्रांच ऑफ हिस में वो डिवाइड हो रही थी। उसके बाद ये जो ब्रांच ऑफ हिस है वो राइट और लेफ्ट में डिवाइड होती थी, और लास्ट में ये परकिंज फाइबर। इस तरीके से आपके पूरे के पूरे हार्ट के अंदर कंडक्शन होती थी।
एक्शन पोटेंशियल की या इलेक्ट्रिकल इम्पल्स की, जिससे आपका हार्ट बीट करता था। ठीक है, ये इन्होंने थोड़ा सा वही चीज एक्सप्लेन की है। फिर इन्होंने कहा है दो टर्मिनोलॉजीज हैं जो हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे, एक सिस्टोल और एक डायसिस्टोल। सिस्टोल मीन्स कंट्रैक्शन, डायस्टोल मीन्स रिलैक्सेशन। ये आपने जो है, सिस्टोल जो है वो क्या है, कंट्रैक्शन। डायस्टोल जो है वो क्या है, रिलैक्सेशन। 8 स्टेजेस, 0.8 सेकेंड्स, ये कुछ इसके पैरामीटर्स हो गए। ये जो पाथवे था, ये यहाँ पे हार्ट के ऊपर जो है ये पाथवे, ये जो लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को यहाँ से पाथवे समझाया था कि यहाँ पे एक्शन एक्शन पोटेंशियल बनेगा, तो एवी नोड तक जाता है थ्रू इंटरनोडल पाथवे, देन आईवी बंडल, आगे ये बंडल ऑफ हिस है, राइट और लेफ्ट में आगे डिवाइड होता है, और फिर इसके ऊपर से जो नोड्यूल्स या ब्रांचेस निकली होती है, दीज आर पर्चिकेंट फाइबर। इस तरीके से पूरा पाथवे है आपके हार्ट की, जो है कंप्लीट इलेक्ट्रिकल इम्पल्स ऐसे कंडक्ट होती है। तो ये भी उन्होंने यहाँ पे इधर डायग्राम्स के अंदर से एक्सप्लेन किया है। अब हम लोग देखें कि हार्ट जो है, वैसे तो इसके अंदर 4 चैम्बर्स हैं, दो एट्रिया दो वेंट्रिकल, लेकिन एट्रिया एंड वेंट्रिकल, कुछ स्टेजेस एट्रिया के अंदर होगी, कुछ स्टेजेस वेंट्रिकल के अंदर होगी। सबसे पहली जो स्टेज होती है ना, वो एट्रिया के अंदर होती है। ठीक है, एट्रिया सबसे पहली कार्डियक स्टेज जो है, दैट इज एट्रियल सिस्टोल। आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है और आपका ब्लड जो है वो एट्रिया से वेंट्रिकल में आ जाता है। यहाँ पे ये सबसे लास्ट में लिखी हुई है, ये आपकी सबसे पहली स्टेज है। एट्रियम के अंदर सबसे पहली जो आपकी स्टेज है, दैट इज एट्रियल सिस्टोल। आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, 0.1 सेकेंड के अंदर जो है ये कंप्लीट स्टेज हो जाती है। एट्रिया आपका कॉन्ट्रैक्ट करता है और आपका जो ब्लड है वो आपके वेंट्रिकल के अंदर आ जाता है। फिर नेक्स्ट जो है एट्रियल डायसिस्टोल। अब नेक्स्ट जो 0.7 सेकेंड्स बच गए हैं, मतलब ये तो 0.1 सेकेंड में हो गया, अब नेक्स्ट कार्डियक साइकिल का बाकी टाइम पीरियड कितना है, 0.7 सेकेंड्स। 0.7 सेकेंड्स जो है आपका एट्रिया जो होगा ना, वो डायस्टोल हालत में होगा। मतलब आपका जो एट्रिया है वो 0.1 सेकेंड के बाद से लेकर 0.8 सेकेंड तक आपका एट्रिया जो है वो क्या करेगा। मैंने आपसे कहा कि 0.1 सेकेंड से लेकर 0.8 सेकेंड्स तक जो है, जब बाकी तमाम स्टेजेस हो रही हैं आपके कार्डियक साइकिल की, तो आपका जो एट्रिया है वो डायस्टोल स्टेट में रहता है, रिलैक्स्ड हालत में रहता है। फिर आगे हमारे पास आते हैं वेंट्रिकुलर स्टेजेस। आपके वेंट्रिकल के अंदर भी दो स्टेजेस होंगे, वेंट्रिकल सिस्टोल और वेंट्रिकल डायसिस्टोल। अब आपके वेंट्रिकल के अंदर ब्लड जो है वो एट्रिया से आ चुका हुआ है। सबसे पहला स्टेप क्या था, एट्रियोसिस्टोल। ठीक है, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हुआ और आपके एट्रिया से वेंट्रिकल के अंदर ब्लड आ गया। ब्लड जो है वो आपके वेंट्रिकल में आ चुका हुआ है। सबसे पहला स्टेप क्या होगा, वेंट्रिकल सिस्टोल। वेंट्रिकल सिस्टोल क्या है कि आपका वेंट्रिकल जो है अब कंट्रैक्ट करेगा। आपका वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करेगा, कौन सी कंट्रैक्शन होगी इसमें, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन। आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन का मतलब यह है कि आपके वेंट्रिकल की लेंथ के ऊपर कोई डिफरेंस नहीं आएगा। ठीक है, उसका वॉल्यूम या उसकी लेंथ सेम रहेगी, लेकिन जो है इसकी जो कार्डियक मसल की टोनिसिटी है उसके ऊपर इफेक्ट आएगा इस कंट्रैक्शन से। ये हमने डिटेल के अंदर जो थी, जहाँ पे हमने मसल्स का टॉपिक था फिजियोलॉजी का, उसमें ये डिटेल पड़ी हुई है कि क्या डिफरेंस है इन दोनों में। अच्छा, उसमें ये हुआ आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन हुई, आपके वेंट्रिकल ने कंट्रैक्ट किया और आपका जो ब्लड है, अब आगे होगी इजेक्शन। इजेक्शन आगे से मजीद दो स्टेजेस पे है, एक है मैक्सिमम इजेक्शन, एक है रिड्यूस इजेक्शन। मैक्सिमम इजेक्शन में तेजी से ब्लड जाएगा, रिड्यूस इजेक्शन में ये होता है कि मतलब मैक्सिमम इजेक्शन में अब आपकी सिस्टेमिक सर्कुलेशन में ब्लड जा रहा है और आपकी पल्मोनरी सर्कुलेशन की तरफ ब्लड टुवर्ड्स पल्मोनरी सर्कुलेशन ब्लड जा रहा है। तो दोनों में एकदम से बहुत प्रेशर से जो है कंट्रैक्शन होगी, प्रेशर से ब्लड जो है, फोर्सफुली ब्लड जो है उसकी तरफ, सर्कुलेशन की तरफ जाएगा। लेकिन जब थोड़ा सा ब्लड जो है, कॉमन सी बात है कि जब ब्लड जा रहा है तो वॉल्यूम कम होता जा रहा है, तो प्रेशर जो है, जो उस फ्लूइड ने बिल्डअप किया, उस ब्लड ने बिल्डअप किया, वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो नेक्स्ट में जो है उसके बाद थोड़ा सा रिड्यूस इजेक्शन फेस है, जिसमें कंप्लीटली तौर पे जो है आपके वेंट्रिकल के अंदर से ब्लड इजेक्ट कर दिया जाता है। ठीक है, अब ये वेंट्रिकल सिस्टोल हो गया। अब वेंट्रिकल ने सारा ब्लड निकाल दिया, अब आएगा वेंट्रिकल डायस्टोल। अब वेंट्रिकल ने रिलैक्स करना है। ठीक है, सबसे पहले प्रोटोडायस्टोल। प्रोटोडायस्टोल का मतलब है कि डायस्टोल से पहले की स्टेज।
डायस्टोल से पहले की स्टेज जो है, मन्यूट क्वांटिटी के लिए इसका एक थोड़ा सा रिलैक्सेशन पीरियड होगा। जिस उसके बाद आता है आपका आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। आपका जो हार्ट का मसल है, आपका वेंट्रिकल है, वो रिलैक्स करेगा जैसे उसने कॉन्ट्रैक्ट किया था। उसके वॉल्यूम या उसकी लेंथ के अंदर कोई चेंजेस नहीं आएंगी, बस उसकी जो मसल की टोनिसिटी है, जो उसका टॉनिक है, वो रिलैक्स हो जाएगा, वो रिड्यूस होगा। एक ये चीज हुई। फिर फिर क्या होगा? रैपिड इनफ्लो, रिड्यूस इनफ्लो। ब्लड जो है वो रैपिडली उसके अंदर फिल होगा। देन जैसे वो फिलिंग थोड़ी ज्यादा हो जाएगी तो फिर स्पीड थोड़ी ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। एंड लास्ट में आर्टीरियल सिस्टम। तो ये आपकी कंप्लीट जो है वो कार्डियक साइकिल है। टाइमिंग्स आप लोगों ने अगर उसकी याद करनी है तो आप कर लें। सबसे पहले बिगिन होता है आर्टीरियल सिस्टोल पे। मैंने आपको कहा ना, आपकी किताब में सबसे एंड पे ही लिखा हुआ है, बल्कि सबसे पहला स्टेप होता है। ये देखिए यहाँ पे, आर्टीरियल सिस्टोल से बिगिन करता है, देन वेंट्रिकल सिस्टोल। वेंट्रिकल सिस्टोल का पहला फेज क्या था? आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन, देन आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, और फिर ये डायसिस्टोल के जो है 3 स्टेजेस, और फिर उसके बाद दोबारा से आर्टीरियल सिस्टोल। ये इस तरीके से कार्डियक साइकिल रेपिटेटिवली चलती रहती है। फिर हमारे पास आती हैं हार्ट साउंड्स। हार्ट साउंड क्या होती हैं? हम जो है कभी भी किसी डॉक्टर के पास जाएं तो वो स्टेथोस्कोप जो है आपकी चेस्ट कैविटी के ऊपर रख के, चेस्ट के ऊपर रख के जो है आपकी हार्ट साउंड्स सुनते हैं। लब डब, वैसे तो साइंटिफिकली ये लब डब आवाज है, तो जिसे हम लोग कॉमनली उर्दू में धक धक भी कह देते हैं। तो लब डब जो आवाज है ये डिफरेंट वजह से आती है। इसमें ये भी हो सकता है कि आपका ब्लड जो है वो जिस तेजी से उसकी एक्सलेशन जो है तेजी से गुजर रहा है हार्ट वॉल्व से और ब्लड वेसल्स के अंदर से, और कार्डिक चैम्बर के अंदर से जो गुजर है, उसकी वजह से ये बन सकती हैं हार्ट साउंड। उसके अलावा जो आपकी हार्ट वॉल्व्स हैं उनकी वाइब्रेशन की वजह से ये बन सकती है। या उसके अलावा जो है आपकी हार्ट वॉल्व्स जो हैं वो जो ओपन और क्लोज हो रही हैं, एट्रोवेंट्रिकुलर वॉल्व या एओर्टिक वॉल्व, पल्मोनरी वॉल्व, जी सेमिलुनर वॉल्व, जो भी क्लोजर या ओपनिंग है उसकी वजह से बन रही हैं। ये कुछ डिफरेंट वजूहत है जिसकी वजह से ये साउंड्स बनेगी। जो ये लब डब आवाजें आ रही हैं ये इन वजह से हैं। वैसे कह रहे हैं कि जनरली दो आवाजें हैं, लब एंड डब, फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड, लेकिन इन सम केसेस थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड भी सुनी जा सकती है। ये किस साइंटिस्ट ने डिस्कवर की थी? लेनेक ने डिस्कवर की थी। अब सबसे पहले फर्स्ट हार्ट साउंड जो है वो लब की आवाज है। और ये होती कब है? ये इट इज प्रोड्यूस जस्ट आफ्टर द ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकल सिस्टोल। वेंट्रिकल सिस्टोल के बिल्कुल बाद ये होगी। क्यों? ड्यू टू क्लोजर ऑफ एवी वॉल्व। आपके एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान में जो वॉल्व्स हैं वो बंद होंगे, उसकी वजह से ये बनेगी। क्यों? इस टाइम पे पीक एजेक्शन फेज होता है, इस वजह से ये बनती है। और उसके अलावा जो है इसमें टाइमिंग देख लें, 0.15 सेकेंड के लिए ये होती है। देन सेकेंड हार्ट साउंड, ये क्यों प्रोड्यूस होती है? ड्यू टू वाइब्रेशन एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल। आपके वॉल्स की वाइब्रेशन एट द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, जब आपका वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो जाता है तो फिर आपकी जो सेमिलुनर वॉल्स हैं वो क्लोज होंगी। सेमिलुनर वॉल्स जो हैं उनके क्लोज होने की वजह से, जिनसे पल्मोनरी सर्कुलेशन और आपकी सिस्टेमिक सर्कुलेशन के अंदर ब्लड जा रहा है, वो वॉल्स जब बंद होंगी तब सेकंड हार्ट साउंड आएगी, दैट इज डब। तो नॉर्मल हार्ट बीट के अंदर लब जो है वो एवी वॉल्व की वजह से होता है, और जो डब है वो सेमिलुनर वॉल्व की वजह से होता है। अब आता है, ये नॉर्मल हार्ट बीट्स हैं। फिर आता है एबनॉर्मल हार्ट बीट। एबनॉर्मल हार्ट बीट जो है, इससे हट के कोई भी हार्ट बीट हो ड्यू टू जो है चेंजेस इन ब्लड फ्लो, ड्यू टू डिफेक्ट्स इन योर वॉल्व्स, ड्यू टू एनी डिफेक्ट इन योर हार्ट,
तो इससे हट के कोई भी abnormal हार्ट साउंड आए तो वो क्या कहलाती है? उसको कहते हैं मर्मर। तो abnormal हार्ट साउंड्स क्या होती हैं? abnormal हार्ट साउंड्स कहलाती हैं मर्मर्स। और इनकी वजह क्या हो सकती है? एनी टर्बुलेंस इन द ब्लड फ्लो और एनी डिफेक्ट इन द हार्ट, उसकी वजह से भी हो सकती हैं। अच्छा, ये हम लोगों ने जो दो टॉपिक किए ना, हार्ट साउंड एंड कार्डियक साइकिल, ये आपकी किताब में जिस हद तक बताए गए हैं मैंने आपको उस हद तक एक्सप्लेन किया। मैंने उसको आपको इतना डिटेल में एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि फायदा नहीं है। आपकी किताब में इतनी ही डिटेल दी गई है, आपको एग्जाम में इतनी डिटेल आनी है। ये बेसिक मैंने आप लोगों को एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे दिया है। इसको मजीद डिटेल में अगर हमने जाना है तो वो हम लोग जो है एक और लेक्चर बना लेंगे। अभी के लिए जो है इसको देख लें। क्वेश्चन, इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन, कुछ टर्मिनोलॉजीज एक्सप्लेन की। ये नाम आप लोगों ने इसी तरतीब में याद करना है क्योंकि इनकी तरतीब यही है। ये डायग्राम से मैंने आपको थोड़ा सा फ्लो एक्सप्लेन किया था। एंड देन हार्ट साउंड्स, ये एमसीक्यू के हवाले से इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन भी आ सकता है आपको।